अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, क्या हाल है आप सब के? आई होप कि सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अच्छा, आज का जो व्लॉग है ना वो मैंने शाम की अज़ान से स्टार्ट किया है क्योंकि मैं ना आज आप लोगों के साथ अपनी इवनिंग रूटीन ना शेयर करने लगी हूँ। मौसम बहुत ही खूबसूरत हो रहा है आजकल, हर रोज़ बारिश होती है, यानी कि सुबह शाम ही माशाल्लाह से बारिशें हो रही हैं। मैं ऊपर छत पे आई थी कि थोड़ी सी ना बारिश को एंजॉय करती हूँ, और बारिश एंजॉय करते करते मेरे माइंड में आया कि यार मैं ना कुछ हल्का फुल्का सा स्नैक बना के ले लूँ। अच्छा, अब अपने लिए ना तो अपना कुछ बहुत स्पेशल करने का तरद्दुत मैं करती नहीं हूँ। बस फ्रीज़र से मैंने शामी कबाब निकाले, उनको फ्राई किया और सोचा कि हल्के फुल्के से ना सैंडविचेस बना के खा लेती हूँ। वैसे भी ना मैंने सुबह में नाश्ता नहीं किया था, तो अब मुझे भूख भी लग रही थी, लेकिन मैं कुछ हैवी भी नहीं खाना चाह रही थी, तो इसलिए मैंने सोचा कि हल्के से ना सैंडविचेस बना लेती हूँ। वैसे अभी थोड़ी देर में ना हस्बैंड भी आ जाएंगे, तो चलो वो भी खा लेंगे। अच्छा, मैंने कुछ लोगों को देखा है ना कि वो सैंडविचेस में काफ़ी सॉसेस वगैरह एंड वेजिटेबल्स ऐड करते हैं, बट मुझे जो शामी कबाब वाला सैंडविच होता है ना, इसके साथ जस्ट हल्की सी केचप पसंद है, और कुछ भी मैं नहीं डालती हूँ। तो बस मैंने सिर्फ हल्का सा केचप लगाया और सैंडविचेस अपने रेडी कर लिए। अच्छा, अब मुझे ना कॉफ़ी की तो बहुत क्रेविंग हो रही थी, और मौसम भी ऐसा था कि कॉफ़ी के काबिल ही था, कॉफ़ी वाला ही मौसम था, लेकिन मेरे पास ना कॉफ़ी मौजूद नहीं थी क्योंकि नेस्कफ़े की कॉफ़ी तो ना मैं काफ़ी टाइम से ला ही नहीं रही। मैं डेविड ढूंढ रही थी, बट वो मुझे यहाँ पर ना, यानी कि जो मेरे घर के करीब मार्ट वगैरह है ना, वहाँ से मुझे मिल नहीं रही थी, तो इसलिए मैं लेकर भी नहीं आई। बट मेरे पास ना अभी फ़िलहाल एप्पल जूस पड़ा हुआ था, तो मैंने सोचा कि चलो अपनी शाम को ना इसी जूस और सैंडविच से इंजॉय करते हैं, और इसी से ही ना अपनी क्रेविंग को भी सुकून देते हैं। खैर, मैं ना अपने जूस और सैंडविचेस उठाकर बाहर चली गई ना कि कुछ बारिश में खूबसूरत से एस्थेटिक्स से ना शॉट्स लेती हूँ। लेकिन मेरे जो एस्थेटिक शॉट्स थे ना, उनका यहीं पर ख़ात्मा हो गया क्योंकि इसके बाद ना लाइट चली गई। लाइट तो वैसे हमारी सुबह से ही गई हुई थी, लेकिन बीच में 2 घंटे आई जिसमें मैंने अपने किचन का काम भी किया और ये सैंडविच भी शुक्र है बना लिए, बट उसके बाद लाइट चली गई। और क्योंकि लाइट पूरा दिन ही नहीं थी ना, तो जिसकी वजह से यूपीएस भी बंद हो गया था। तो बस मगरिब की नमाज़ पढ़ने के बाद ना हम लोग बाहर निकल आए मार्केट में, क्योंकि मुझे मार्केट से 1-2 चीज़ें ख़रीदनी थी और कुछ ग्रॉसरी वगैरह भी करनी थी। तो मैंने कहा चलो यही अच्छा टाइम है मार्केट जाने के लिए, थोड़ा सा टाइम भी पास हो जाएगा और हमारा काम भी हो जाएगा। खैर, मार्केट से घर वापस आने के बाद ना मैंने अपनी ग्रॉसरी वगैरह समेटी। अच्छा, मैं कोशिश करती हूँ ना कि मैं अपनी ग्रॉसरी में कोई भी इसराइली प्रोडक्ट ना लूँ, लाइक आखिरी हद तक मेरी यही कोशिश होती है। बट 1-2 चीज़ें ऐसी हैं जो मुझे लेनी पड़ती हैं, जो मजबूरी है, जैसे कि मेरा शैम्पू है, मुझे ना हेड एंड शोल्डर के अलावा कोई भी शैम्पू मैं यूज़ नहीं कर सकती क्योंकि मुझे एक्सट्रीम डैंड्रफ का इशू है। खैर, यहाँ पर ना मैं आपको एक कॉफ़ी का, आपको सामने जार नज़र आ रहा होगा, इसका नाम है बॉन अरोमा और ये पोलैंड का ब्रांड है। मैं लेकर आई क्योंकि मुझे बहुत क्रेविंग हो रही थी, तो मैंने कहा डेविड ना सही ये सही कुछ न्यू ट्राई कर लेंगे, इंशाल्लाह इसका रिव्यू आपके साथ शेयर करूँगी। खैर, ग्रॉसरी वगैरह समेट के ना, अच्छा यहाँ पर अब लाइट तो थी नहीं। अब ये जो सारी आगे की जितनी भी वीडियो है ना, ये सिर्फ मोबाइल की फ़्लैश लाइट पे शूट हुई है। यहाँ पर ना मैंने चिकन का कीमा निकाला और उसके अंदर स्पाइसेस वगैरह मिक्स करके ना, मेरा इरादा था कि मैं थोड़े से कोफ्ते बनाकर ना फ्रीज़ करके रखती हूँ, और कोफ्ते बनाते बनाते ही ना मेरे दिमाग में ख़्याल आया, जिसकी वजह से मैंने ना थोड़ा सा कीमा निकाल के साइड पे ना एक बोल में डाल के रख दिया। अब मेरा इरादा ये था कि मैं ना इस कीमे वाले नान बनवाती हूँ, यानी कि स्टफ़ नान। तो मैंने ना इस कीमे के अंदर जो अलग से बोल में निकाला था ना, उसके अंदर थोड़े से प्याज, टमाटर और हरी मिर्चें बारीक चॉप करके डाली एक्स्ट्रा, और उसके बाद मैंने थोड़ा सा इसके अंदर चाट मसाला डाला और थोड़ा सा ना अनारदाना डाल के मैंने इसको अच्छे तरीके से मिक्स किया, और फिर अपने हस्बैंड को दिया कि आप ना इसके मज़ेदार से स्टफ़ नान लगवा के लाएं, जब तक जो है ना मैं अपने कोफ्ते वगैरह बना लेती हूँ। खैर, कोफ्ते वगैरह बना कर ना इनको मैंने फ्रीज़ करके रख लिया। मैं हमेशा से ना कोफ्ते कबाब वगैरह लाज़मी बना के रखती हूँ। बड़ा ही कन्वीनियंट रहता है कि अगर कोई अचानक से गेस्ट आ गए हैं ना, तो बंदा बस झटपट से निकाले और बना ले। इनको एयर टाइट बॉक्स में ना फ्रीज़ करने के बाद ना हम लोगों ने अपना खाना शाना खाया, क्योंकि नान बन के आ गए थे और इतने ही कोई डिलीशियस नान बने थे कि मैं आपको क्या बताऊँ। इसके बाद ना मैं अगेन किचन में आ गई, और मैं ना आज आप लोगों से एक रेमेडी शेयर करने वाली हूँ। जिनके पेट में बहुत ज़्यादा दर्द रहता है, जिनके पेट में ना गैस के गोले घूमते हैं, या फिर जिनको कॉन्स्टिपेशन का मसला है ना, तो ये उनके लिए बहुत बेस्ट है। और वैसे मैं इस पर्पज़ के लिए यूज़ करी हूँ क्योंकि मुझे अपना वेट लॉस करना है, और इससे आपका जो पेट बेली फ़ैट है ना, वो बहुत जल्दी वॉश आउट होता है।
अच्छा, आप लोगों ने क्या करना है, मैं आपको पहले ही बता दूँ ना कि ये वीडियो जो है ना, कुछ टाइम पहले मैंने मरियम परवेज़ की देखी थी कि वो ये रेमेडी बता रही थी, और मुझे याद आया कि शादी से पहले मैं ये रेमेडी करती थी, बट मैं इसका कहवा बना के लेती थी, विच इज़ वेरी बैड। आप लोगों के मैदे पे इस कहवे का बहुत बुरा असर पड़ेगा। आप लोगों ने कहवा बनाकर नहीं लेना। आप लोगों ने क्या करना है ना कि 1 कप में मेथी दाना 1 टीस्पून लेवल करके भर के नहीं, 1 टीस्पून आप लोगों ने सौंफ ले लेनी है, और 1 टीस्पून आपने अजवाइन ले लेनी है, और एक छोटा सा टुकड़ा आपने दालचीनी का डालना है। इसमें पानी डाल के आपने इसको ओवरनाइट सोक करके रख देना है। सुबह उठ कर ना नाश्ता करने से आधा घंटा पहले आपने इसको छानना है, और छान के ना ये आप लोगों ने पानी पी लेना है, यानी कि जो रूम टेम्परेचर का होगा। इस पानी का कहवा मत बनाइएगा, वरना ये बहुत बुरा करेगा, एक्नी भी निकलेगी, और ना गर्माइश भी बहुत ज़्यादा हो जाती है, और इसके अलावा हार्मोनल इश्यूज़ भी हो जाते हैं। खैर, मैं ना आजकल ये स्टार्ट किया हुआ, तो मैंने कहा मैं आपसे भी शेयर करती हूँ ताकि आप लोग भी बना कर पिएँ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। इंशाल्लाह कल आऊँगी एक न्यू व्लॉग के साथ, और एक कुछ बहुत ही अच्छी सी रेमेडी के साथ।